रुक थोड़ा इधर मुंह घुमा, पी पानी पी जैसे। अभी हम लोग जोना से कम 20 किलोमीटर आगे रुके हुए हैं और भूख लग रही है। वहाँ पे जाके ही खाना खाएंगे हम लोग। मैं हूँ, साथ में कुणाल है और पीछे हमारे 2 फ्रेंड आ रहे हैं। तो बस अब देखते हैं कब तक वो आते हैं, फिर आगे पहुँच के फिर खाना ही खाएंगे। अभी हम लोग राजा डेरा अनगढ़ा के पास में हैं। यहाँ से और 10 किलोमीटर के आसपास में है सीता फॉल, तो वहाँ पे जाएंगे। अभी पहले खाना खा लेते हैं, फिर मिलते हैं। रेस्टोरेंट में काफ़ी साफ़ सफाई है, काफ़ी सुंदर अच्छा लोकेशन पे, रोड किनारे ही पे है। खाने के लिए भी अच्छी व्यवस्था है और झारखंड की क्वालिटी ये है कि यहाँ पे खाने के लिए आपको आसानी से चावल। ये पहाड़ है, इस पहाड़ के पीछे कहीं पे झरना है और लोकेशन काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे खेत है, हरियाली है। अभी धान की खेती हो रही है। लंच हो गया, खाने में उतना ज़्यादा कोई दम था नहीं। क्या सुमित, कैसा था खाना? दम नहीं था लेकिन दम लग रहा है अब खा के। खाने में दम नहीं था लेकिन खा के अब दम लग रहा है। जो इस जगह का नाम गौतम धारा है। रांची से कुछ छोटे छोटे सुंदर गांव को पार करते हुए हम जोना की तरफ जा सकते हैं, जोना पहुंच सकते हैं। ये जो रेलवे लाइन है ये रांची और मुरी को जोड़ती है। बज के 5 मिनट हो रहे हैं और हम लोग सीता फॉल पहुँच चुके हैं और सराउंडिंग्स काफ़ी अच्छा है। जैसा कि झारखंड जाना जाता है अपने सुंदरता और जंगल के लिए। ये रास्ता इस तरफ से बहुत ही अच्छी तरह से कनेक्टिविटी रास्ता का दिया गया है। इस तरफ से नीचे जाके हम फिर झरना के लिए जाएंगे। यहाँ पे आते ही हमें अपना डिटेल थोड़ा सा फीड करना पड़ता है कि कितने लोग आए, कहाँ से और गाड़ी का नंबर वगैरह ये सब, ताकि अगर कुछ दुर्घटना वगैरह कुछ हो जाए तो शायद इंक्वायरी हो पाए। तो बस हम अब झरना की तरफ जाते हैं, फिर मिलते हैं। का मज़ा ले सकते हैं, लेकिन अपने आप को बाहुबली समझ के चढ़ने की कोशिश कभी मत करना है। क्या रे,
क्योंकि ऊपर जैसे बाहुबली को तो कोई मिल गई थी, यहाँ पे चढ़ने के बाद कुछ नहीं मिलना। चारों तरफ पहाड़ और जंगल से घिरा हुआ जगह। एक पिकनिक स्पॉट काफ़ी अच्छा है, यहाँ पे आके पिकनिक मनाते हैं। जनवरी में या कभी भी लोग आ जाते हैं। दिन में काफ़ी सेफ़ है, बट शाम होते होते थोड़ा सा जंगली जानवर वगैरह की वजह से थोड़ा अनसेफ सा जगह हो जाता है। तो सुबह आए, एंजॉय करें। गौरव, पंकज, दीपक, कभी आओ, तुम लोग को ये जगह दिखाऊंगा भाई। अभी तो पानी बहुत कम है, बरसात में आना तब देखना कितना पानी होता है। तो बस इतना ही था सीता फॉल से। इतना ही कुछ है, ज़्यादा कुछ है नहीं। पिकनिक मनाने के लिए काफ़ी अच्छा जगह पे हैं। फैमिली के साथ सुबह आ सकते हैं आप लोग और दृश्य का अच्छा मज़ा ले सकते हैं। साथ में खाने पीने के लिए कुछ ला के लेके आएँ, एंजॉय करें। और बस यहाँ से हम लोग अब निकलने वाले हैं, चलते हैं। सुंदर दृश्य है, काफ़ी अच्छा है, बहुत अच्छा है। तो कभी आइए झारखंड, रांची, ऐसे भी 4-5 अपने वाटरफॉल के लिए जाना जाता है। तो आप लोग आएँ, कभी घूमें, कभी देखें और झारखंड को नज़दीक से जानें। तब तक के लिए बाय, सी यू।